की टेक्नोलॉजी। आज की वीडियो में आपको देखने को मिलने वाली है Xiaomi के एक और मोबाइल फोन की अनबॉक्सिंग, जो कि Poco X3 NFC है। 6GB रैम और इसके साथ साथ 128 रोम के साथ आपको मिलने वाला है, यानी कि 128GB इसकी अपनी बिल्ट मेमोरी है। और इसके साथ साथ बात करें भाई अपनी प्राइस रेंज में कमाल का मोबाइल फोन है। अगर Redmi के हवाले से बात करें, Redmi के जितने भी Note 8 Pro है, 9 Pro है, तकरीबन 42 से 45 हजार की रेंज में आ रहे हैं और ये भी बिल्कुल 40 हजार की रेंज में है। लेकिन ये MI सीरीज में है, वो Redmi सीरीज में है, और ये MI सीरीज में इसने कमाल कर दिया है, सबको जो है हैरान करके रख दिया है, क्योंकि भाई इसमें गिम्बल क्वालिटी भी मौजूद है और वीडियो जो मोड है, वीडियो क्वालिटी के हवाले से काफी ज्यादा वर्क किया गया है। और अगर आप लेना चाहते हैं, जब वीडियो बनाना चाहते हैं, आप क्रिएटर हैं या फिर वीडियो का शौक है, पिक से रिलेटेड बात नहीं कर रहा, पिक तो है ही अच्छी, लेकिन वीडियो के हवाले से बात कर रहा हूं। अगर आप वीडियो से रिलेटेड मोबाइल फोन इस प्राइस रेंज में खरीदना चाहते हैं तो ये बहुत ही कमाल का है। इसकी क्वालिटी आगे जाकर आप देखेंगे तो आपकी अकल में बात आ जाएगी। तो सबसे पहले टाइम नहीं जाया करते, इसकी अनबॉक्सिंग शुरू करते हैं। मज़ीद वीडियो के लिए सब्सक्राइब का बटन दबाएं और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा। अगेन अस्सलाम वालेकुम। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर Poco X3 आपने देख लिया होगा NFC, यहाँ पर जो वेरिएंट है 6GB रैम और 128GB रोम, यानी कि इसके अंदर अपनी बिल्ट इन मेमोरी है। ब्लू कलर में ये हमारा वेरिएंट है। पन्नी मैंने पहले से ऑलरेडी हटा ली थी और अनबॉक्स करते हैं इसे। सबसे पहले भाई अनबॉक्सिंग के दौरान सबसे पहले हमें देखने को मिलती है MI वारंटी कार्ड, और 21 मार्च 2021 से शुरू हो रहा है और फरवरी 2022 तक है। आप देख सकते हैं यहाँ पर अभी तो इसकी वारंटी जो है वो तो स्टार्ट भी नहीं हुई भाई। इसके बाद हमें यहाँ पर कुछ और इंस्ट्रक्शन वगैरह यहाँ पर आई थिंक इसमें हो, मैनुअल बुक हो। और सबसे पहले इसे वाओ ओपन किया है और भाई यहाँ पर सबसे पहले तो मैं आपको दिखा दूं, सिम जैक पिन है और इस साइड में रख देते हैं। ये कुछ मैनुअल इंस्ट्रक्शन वगैरह हैं जो कि आप रीड कर सकते हैं। MI की भी है और इंग्लिश में भी है, चाइनीज में भी है। इस साइड में रखते हैं। यहाँ पर वाओ बहुत ही ज़बरदस्त कवर है, हमारा बैक पाउच है और यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं यार, ये काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त होता है। आप इसे जो है ओरिजिनल को यूज़ करें। और यहाँ पर बैक साइड पे जो चार्जिंग जैक की सेफ्टी है वो भी कमाल की दी जाती है, जो मुझे अच्छी लगती है। इसके बाद यहाँ पर कुछ ये खाली है, इसे साइड में रख देते हैं। इसके बाद फाइनली यहाँ पर हमें देखने को मिल रही है हमारी डिवाइस Poco X3 NFC क्वालिकॉम प्रोसेसर में मौजूद है। स्नैपड्रैगन TM732G अप टू 2.3 गीगाहर्ट्ज ऑक्टा कोर CPU इसमें मौजूद है। और स्क्रीन साइज के हवाले से मैं बात करूँ 6.67 फुल HD प्लस डॉट डिस्प्ले इसमें मौजूद है। और कमाल का यार 64 मेगापिक्सल अल्क्वाइड कैमरा इसमें मौजूद है। 20 मेगापिक्सल इन डिस्प्ले फ्रंट कैमरा है, यानी कि फ्रंट कैमरा जो है वो 20 मेगापिक्सल है। और बैटरी परफॉर्मेंस के हवाले से बात करें तो भाई 5160 mAh की बैटरी इसमें मौजूद है, जो कि 33 वाट फास्ट चार्जर के साथ हमें देखने को मिल रही है। और जो चार्जर है इसका काफी ज्यादा फास्ट है। और इसे यार मैं हटा देता हूँ, तो इसके बाद डिवाइस को ओपन करूंगा और यहाँ पर बैक साइड से देखा जाए तो भाई वाओ ऑसम यार, आप देख सकते हैं बैक साइड से पोको का लोगो हमें देखने को मिलता है। और कैमरास के हवाले से बात करें तो यहाँ पर कुछ कैमरास आपको देखने को मिलने वाले हैं और इसके साथ साथ फ्लैश बैक लाइट भी बहुत ही उम्दा है। और इसके साथ साथ यहाँ पर फिंगरप्रिंट जो सेंसर है यहाँ पर हमें देखने को नहीं मिल रहा, वो कहाँ है, वो भाई यहाँ पर है। और इसके बाद वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ, इस साइड में रखते हैं। और इसके साथ साथ यहाँ पर फाइनली हमें चार्जर हमें देखने को मिलता है। भाई बहुत बड़ा चार्जर है भाई। Redmi Note 8 Pro का चार्जर जो है वो मेरे पास है, लेकिन वो छोटा है, लेकिन ये काफी ज्यादा बड़ा है भाई, आप देख सकते हैं। और इसकी जो चार्जिंग स्पीड है, कमाल की चार्जिंग स्पीड है। इसे साइड में रखते हैं। और इसके साथ साथ यहाँ पर कुछ हमें देखने को मिल रही है भाई हमारी केबल, जो कि भाई Xiaomi की जो केबल है वही केबल है। ये जो एंड्रॉइड केबल है वो नहीं है, Xiaomi की अपनी केबल है, जो कि कमाल की केबल है। इसका फायदा ये होता है कि भाई इस तरीके से चाहे लगाएं या फिर इस तरीके से चाहे लगाएं, आईफोन की तरह आपको सपोर्ट फुली करती है। आप इसे साइड में रख देते हैं और इसे भी साइड में रखते हैं। इसके बाद देखते हैं भाई, इसके बाद कुछ भी नहीं, बहाली है। और सब कुछ साइड में रखने के बाद मैं अपनी डिवाइस को ओपन करके आपको बाद में दिखाता हूँ कि डिवाइस किस तरीके से नजर आती है। इसके बाद फ्रेंड्स फाइनली मैंने डिवाइस को सेटअप कर लिया है और लॉक वगैरह लगा दिया है। यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं पैटर्न लगाया है, फिंगरप्रिंट भी मैंने लगा दिया है।
और इसके बाद अगर बात करें कैमरा क्वालिटी के हवाले से, तो इसमें कैमरा कमाल का कैमरा दिया गया भाई। यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं प्रो के फंक्शन में भी आप देख सकते हैं वीडियो मोड मौजूद है, जबकि रेडमी सीरीज में वीडियो मोड नहीं है। यहाँ पर कैमरा मोड है और यहाँ पर इसे प्रेस करता हूं तो वीडियो मोड है, यहाँ पर वीडियो शूट होना शुरू हो जाएगी। इसके यहाँ पर बात करें फोकस पॉइंट भी आप एडजस्ट कर सकते हैं, बैकग्राउंड ब्लर करना चाहते हैं वीडियो में वो भी कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं लाइट अप डाउन करना चाहते हैं, वो ISO बढ़ाना चाहते हैं, कम करना चाहते हैं लाइट। यहाँ पर EV का भी ऑप्शन मौजूद है, लेंस भी सेट कर सकते हैं, अल्ट्रा वाइड पे शूट करना चाहते हैं, माइक्रो पे शूट करना चाहते हैं, वाइड पे शूट करना चाहते हैं, वो आप पर डिपेंड है। जहाँ पे आप शूट करना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं। इसके बाद भाई यहाँ पर वीडियो, सिंपल वीडियो जो है वो भी कमाल की यहाँ पर हमें देखने को मिल रही है। और वीडियो में भी काफ़ी ज़्यादा फंक्शन है, जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप जाएं तो यहाँ पर वीडियो मोड में भी हमें कुछ फिल्टर वगैरह देखने को मिल रहे हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर फिल्टर। और यहाँ पर आपके सामने भाई फिल्टर, काफ़ी ज़्यादा फिल्टर इसमें मौजूद हैं और आगे भी काफ़ी ज़्यादा हैं। टाइम मजीद आपका टाइम, ब्यूटी मोड भी है, काफ़ी ज़्यादा आप ब्यूटी में स्मूथनेस कर सकते हैं। और इसके साथ साथ थोड़ा सा बैक में मैं जाता हूँ और दोबारा से मैं आपको दिखाता हूँ। फोटो भी इसमें मौजूद, पोर्ट्रेट भी है। मोर में जाएँ तो यहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा फंक्शन मिल जाते हैं, शॉर्ट वीडियो है। और सबसे अच्छी जो बात इसमें मुझे लगी है भाई वो है स्लो मोशन। स्लो मोशन जो है काफ़ी ज़्यादा इसका स्लो मोशन अच्छा है। और 64 मेगापिक्सल कैमरा है, शॉर्ट वीडियो व्लॉग के लिए भी आप यूज़ करना चाहते हैं। यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन जो है यहाँ पर दिए गए हैं। और सबसे पहले आउटडोर में जाकर आपको इसकी कैमरा क्वालिटी दिखाता हूँ, क्योंकि मैं यार बहुत ज़्यादा खुश हूँ और बहुत ज़्यादा एक्साइटेड भी हूँ आपको दिखाने के लिए इसकी कैमरा क्वालिटी, क्योंकि मैंने कैमरा क्वालिटी इसकी बहुत अच्छी देखी है और इसी वजह से आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। मेरे पास Redmi Note 8 Pro है, उसका कंपैरिजन इसके साथ मैं करने वाला हूँ।